सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। सो आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसे आप बिल्ड कर सकते हैं एक गेमिंग पीसी या फिर अपना एक पर्सनल पीसी इन द बजट ऑफ ₹60,000। और इस बजट के अराउंड आप काफ़ी अच्छा पीसी बिल्ड कर सकते हैं विद काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस। सो चलिए ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते हुए चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। लेट्स गो। So guys, so here we are on the Amazon website and now we are gonna see the components which we're gonna use in our build. So सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में, जो कि बहुत ही मेन कंपोनेंट होता है किसी भी बिल्ड का। सो लेट्स गो। सो मदरबोर्ड में हम लोग ने चूज़ किया है MSI की तरफ से आने वाला B550M Pro VDH वाईफाई मदरबोर्ड। सो ये काफ़ी सही मदरबोर्ड है जिस प्राइस रेंज के हिसाब से ये आता है। ये 12,000 से लेके 12,500 के रेंज करता है। ये कभी सेल में आपको 12,000 के नीचे भी मिल जाएगा ये। सो उसकी टेंशन मत करिएगा। और ये आई थिंक कुछ ऐसे मदरबोर्ड में है जो कि वाईफाई के साथ आता है। लाइक नॉन वाईफाई वाले भी मदरबोर्ड्स हैं, इससे सस्ते वाले भी हैं, बट इनबिल्ट वाईफाई के साथ ये लाइक सम ऑफ द मदरबोर्ड में आता ही है। लेट्स जस्ट कंटिन्यू टू द CPU एंड हम लोग देखते हैं। हम लोग ने CPU में लिया है गाइस राइजन की तरफ से आना राइजन 550 600G, जो कि 4.4 गीगाहर्ट्ज़ आपको निकाल के देगा। ये बहुत ही शानदार CPU है जो प्राइस रेंज के हिसाब से आता है। 14,000 का यहाँ दिख रहा है, 13,499, वही 30,500। ये आपको कभी कभी 12,500 के भी रेंज में मिल जाता है सेल्स में। सो ये जो CPU है ये काफ़ी सही CPU है। लाइक आई एम ऑल्सो यूजिंग द AMD CPU AMD 5 only, so Ryzen 5 only. So AMD CPUs are like much better than Intel CPUs as we can compare them. So काफ़ी सही CPU है और काफ़ी सही इसमें आपको इसकी बिल्ड दिख जाती है और आपको ये लॉन्ग टर्म सपोर्ट देते हैं। एंड इसकी जो ग्राफिक्स होती है, रेडियन जो ग्राफिक्स हैं और जो इंटेल की जो इनबिल्ट ग्राफिक्स होती है, उन दोनों अगर आप कंपेयर करेंगे तो रेडियन ग्राफिक्स आर मच बेटर देन इंटेल की जो स्टॉक ग्राफिक्स होते हैं। सो ग्राफिक्स की हम लोग बात नहीं करेंगे क्योंकि हम वी आर यूजिंग अ ग्राफिक कार्ड इन दिस बिल्ड। सो लेट्स जस्ट कंटिन्यू टू द अनदर पार्ट ऑफ द अनदर कंपोनेंट ऑफ दिस बिल्ड। सो हम लोग अब बात कर लेते हैं अपनी स्टोरेज के बारे में। तो स्टोरेज में हम लोग ने 1 TB की बैराकूडा 1 TB के हार्ड डिस्क ली है। So it's just a normal hard disk. So let's just continue to the next component of this build. So it's also the storage component, जो कि बहुत ही फास्ट M.2 है ये। लाइक इट्स मच एफिशिएंट एंड मच फास्टर देन द SSD। और काफ़ी सही आजकल ज़्यादातर PCs या लैपटॉप्स में आपको M.2 यूज़ होती हुई दिखेगी। बहुत सारे लोग इसको एक्सटर्नली यूज़ करते हैं अपने लैपटॉप्स में ताकि उनकी स्पीड ज़्यादा हो जाए। सो इसकी स्पीड काफ़ी हाई होती है। तो अगर आपको विंडोज़ इंस्टॉल करना है या फिर जो आपकी कुछ इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर्स होते हैं आप उसको इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। सो इट विल रन लाइक स्मूथ। सो लेट्स जस्ट कंटिन्यू टू द नेक्स्ट कंपोनेंट ऑफ दिस बिल्ड। सो नेक्स्ट में हम लोग को आता है हमारी रैम, हमारी प्यारी रैम। सो रैम में हम लोग ने वही 16 GB DDR4 रैम यूज़ की है इसमें। सो ये रैम लाइक मेरे पास भी है। लाइक 16 GB 1 मॉड्यूल आता है इसका। आप अगर 32 GB के 2 मॉड्यूल भी लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी यूजेस कैसी है। बट जहाँ तक मैंने देखा है कि ज़्यादा रैम होने से बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं पड़ता है। यानी अगर आप एक्सटेंसिव रैम अगर आप ले लेंगे, आपकी यूजेस नहीं है उतनी, सो उससे आपको पैसा फालतू ही जाएगा, बहुत ज़्यादा यूजेस नहीं होने वाली आपकी। हाँ बट ज़्यादा मत रखिए, लेकिन हाँ मैं 16 GB आपको रिकमेंड करूँगा क्योंकि 16 GB बेयर मिनिमम हो गया। पहले 8 GB हो रहा था लेकिन अब 16 GB बेयर मिनिमम हो गया है। सो लेट्स जस्ट कंटिन्यू टू द नेक्स्ट कंपोनेंट ऑफ द बिल्ड। नेक्स्ट में हम लोग अपने पावर सप्लाई पे आ जाते हैं। तो पावर सप्लाई हम लोग ने 650 वाट की पावर सप्लाई ली है, कॉर्सेर की पावर सप्लाई ली है। देखिए आपको पावर सप्लाई सस्ती भी मिल जाएंगी गाइस, बट महंगी पावर सप्लाई में इसलिए बोल रहा हूँ कि एक बार आप लीजिए तो लाइक वो चले कुछ दिन। मैंने भी कॉर्सेर की पावर सप्लाई ली है एंड इट्स वर्किंग फाइन।
बिकॉज अगर आप एक बार स्पेंड करते हैं, अच्छा अमाउंट स्पेंड करते हैं, तो आपको वो रिलायबल मिलेगा, अच्छा प्रोडक्ट मिलेगा, आपको बार बार नहीं खरीदना पड़ेगा। थाउजेंड्स की भी आती हैं पावर सप्लाई, आप ले सकते हैं, बट फिर वही है कि आपको फिर से बदलना पड़ता है, फूक जाती हैं बार बार। बट ये कभी नहीं फूकेगी गाइस, आप फूकेगी भी तो एक्सचेंज हो जाएगी, और कॉर्सर की ब्रांडिंग के साथ तो ये आती ही है। सो हम लोग अब पढ़ते हैं अपने बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपोनेंट की तरफ, जो कि कैबिनेट है, अपने बिल्ड का कैबिनेट, जो कि आपको सब चीज़ें असेंबल करनी होती है, जिस चीज़ में रख के, जिस तक भी चीज़ को आपको अपने लाइक बहुत लोग दिखाते हैं शो ऑफ करके अपनी टेबल्स पे। सो लेट्स जस्ट सी द कैबिनेट। सो कैबिनेट में हम लोग ने यूज़ किया है एंड स्पोर्ट्स का IC 5.1 मिड टावर कैबिनेट है ये, और अभी तो ये डील ऑफ द डे आपको 4500 में दिखा रहा है ये, बट आपको डील्स में ये 4000 के अबव ही मिलेगा आपको। बेलू तो मैंने आज तक इसको डील में नहीं देखा है लाइक, बट हाँ आपको 4000 के अंदर मिल जाएगा, ये 4000 के ही अंदर मिलेगा। सो अभी 4500 का हो रखा है ये, और मैं आपको रिकमेंड करूँगा मिड टावर ही लीजिएगा। अगर आप उससे बड़ा लेते हैं तो फिर दिक्कत होती है, और छोटे भी आप ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि छोटे नहीं ले सकते, बट जो हमारा मदरबोर्ड का फॉर्म फैक्टर है उस पर भी डिपेंड करता है कि आप लाइक कैसा आपका कैबिनेट है। कैबिनेट और फॉर्म फैक्टर मैच करना चाहिए। अगर आपका मदरबोर्ड बड़ा हो जाएगा कि कैबिनेट का उतना फॉर्म फैक्टर होगा नहीं अंदर, सो वो फिट नहीं हो पाएगा सही से। सो अब इसमें आपको हर चीज़ लाइक ग्लास टेम्पर एकदम सेम टू सेम आप सर्च कर लीजिएगा। मैं सारे लिंक नीचे डाल दूँगा इस ऑन द डिस्क्रिप्शन, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं सारे कंपोनेंट्स के लिंक्स नीचे डाल दिए हूँ। एंड अभी तक वीडियो अच्छी लगी होगा इस, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और नीचे कमेंट करके बताइएगा कैसी लग रही है वीडियो। सो आप इसको देख सकते हैं, मैं नीचे लिंक डाल दिया हूँ। तो लेट्स जस्ट कंटिन्यू टू द नेक्स्ट कंपोनेंट ऑफ आवर बिल्ड, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपोनेंट होने वाला है, वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग कंपोनेंट, जो कि अपना ग्राफिक कार्ड, लाइक जो कि जान होती है लाइक किसी भी डिस्प्ले की। सो लेट्स गो। सो हम लोग ने ग्राफिक कार्ड में यूज़ किया है Zotac का GTX 1650 OC 4GB का ग्राफिक कार्ड, जो कि काफ़ी शानदार है। लाइक मैंने इसको बहुत ही लाइक सोच समझ के मैंने यूज़ किया है कि मैं इसी को क्यों यूज़ कर रहा हूँ, मैं इससे ज़्यादा क्यों नहीं बढ़ रहा, क्योंकि अपना बिल्ड को थोड़ा सा मुझे मिनिमाइज़ करना है। लाइक 60,000 का मैं 60,000 रखना चाहता था, बट हाँ एक और मैं आपको एक इसका अल्टरनेटिव मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। वो थोड़ा सा ऐसे एक्सपेंसिव है, बट मैं उसको रिकमेंड ज़्यादा करूँगा। जैसे इसको ले सकते हैं, ये भी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि नहीं कि अच्छा है, बट मैं उसको ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, उस ग्राफिक कार्ड का भी। सो यहाँ आता है अपने कंपोनेंट्स का द एंड। सो यही थे कुछ कंपोनेंट्स गाइस हमारे, जो कि आप ले सकते हैं और पीसी को अपना बिल्ड कर सकते हैं। सो गाइस, सो लेट्स जस्ट एंड दिस वीडियो। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, सो मैं बार बार नहीं कहूँगा, जस्ट लाइक इट एंड सब्सक्राइब इट। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, एंड टिल देन गुड बाय।